Hello everyone and good evening. In the previous lecture, we have seen the different steps for the point metallurgy. You know that in the refining, we have seen there are 7 different types of refining, out of which 6 already we have taken. Now the 7th one is nothing but chromatography. So let's start with a point here, chromatography. Students, see now here the meaning of the term chromatography. You know, chroma. यहाँ पे जो है chroma, the meaning of the word chroma is nothing but the color. You know that botanist Tiswaite in 1906 for the first time used this technique to extract the colors from the flowers. That's why the name of the term is chromatography. So there are different types of, you know, of the technique chromatography, like TLC, thin layer chromatography, paper chromatography, column chromatography, like this. So chromatography is overall a very, very versatile, you know, technique. It can be used for the separation of different components, especially when the elements, they are present in a very trace amount. Trace matlab in a very small amount. So in our syllabus of your 12th, we have the column chromatography here. So let's discuss here what is meant by column chromatography. Now you can see in the technique of column chromatography, you can see there's a column here, and I had drawn a diagram here on the board. यहाँ पे a mixture of different compounds. I told you this technique of chromatography, it can be used for the purification, separation of different components from their mixture. Now see, in column chromatography, here we have to make a use of two phases, out of which one is moving phase, also known as mobile phase, and the other one is stationary phase. As the name suggests, mobile phase या फिर moving phase की अगर हम बात करें तो यहाँ पे वो कोई भी liquid हो सकता है, and stationary phase जो कि रहता है बिल्कुल stationary, बिल्कुल stable एक ही जगह पे. So generally here we can use here Al2O3 like alumina, or we can also here silica gel as like this material. So this technique has two types of phases, moving phase or mobile phase, and the second one is a stationary phase. So you can see now here, यहाँ पे जो हमें लिया है स्टेशनरी फेज, जिसको हम बोल सकते हैं एडसॉर्बेंट. लेट मी टेल यू वन कंसेप्ट ऑफ एडसॉर्बेंट. यस, आपको पता होगा क्या होता है एडसॉर्प्शन. यू नो दैट एडसॉर्प्शन, इन द प्रीवियस ईयर ऑफ 11th साइंस यू मस्ट हैव सीन द पॉइंट टॉपिक सरफेस केमिस्ट्री. सो दिस मेथड इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ different adsorbing capacity of the different substances on the same surface. अभी देखो यहाँ पे क्या है, हमने जो लिया है mixture of compounds A, B, C, okay, plus हमें यहाँ पे लिया है solvent, and now this whole column it consists of stationary phase. अभी यहाँ पे जो solvent है, it is, you know that it's a moving phase, and that adsorbent like a silica gel or alumina, it is nothing but a stationary phase. So here
A, B, C, the mixture we have to take here in the column. As I will tell you, you know, as I told you, A, B, C, all these three components, they will have different adsorbing capacity. So, you know, when we put the mixture of three components there, then these three components A, B, C, they get adsorbed differently. So, you can see now in these two figures, what is happening here? When we put the solvent here, then what will happen here? A, B, C, they will get adsorbed differently. Very easy. The component of the mixture which is get adsorbed more will be present in upper layer, and the component which get adsorbed very, very less, it will come down. So you can see now, यहाँ पे जो हमने लिया था मिक्सचर ए बी सी का, तो यहाँ पे कंपोनेंट जो दिख रहा है आपको ब्लू वाला बैंड, वो है कंपोनेंट ए. सो मींस व्हाट हियर, ए इज गेट एड्सॉर्ब मोर हियर इन दिस एग्जांपल, एंड बी एंड सी यू नो दे आर हैविंग द ब्लैक, यू नो आई हैव शोन विद द ब्लैक बैंड हियर हैविंग बी एंड सी कंपोनेंट. स्टूडेंट्स, नो स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो लिखा है मैंने ब्लैक कलर में, ये है, यस इट इज नथिंग बट अ ग्लास वूल. क्या है ये? ग्लास वूल लाइक मटेरियल, लाइक मतलब ग्लास वूल यहां पे होता है. सो हियर नाउ वी कैन सी हियर कंपोनेंट ए इट इज गेट एड्सॉर्ब मोर, एंड कंपोनेंट बी एंड सी दे विल कम डाउन. आफ्टर सम टाइम यू कैन सी देर आर थ्री डिफरेंट बैंड्स आर देयर. ब्लू वाला जो दिख रहा है वो है कंपोनेंट ए, जो है ग्रीन वाला वो है कंपोनेंट बी, और जो है ऑरेंज वाला वो है कंपोनेंट सी. सो नाउ दिस थ्री कंपोनेंट्स दे गेट यू नो सेपरेटेड. सो आई हैव रिटन हियर सेपरेशन ऑफ द कंपोनेंट्स. तो यहाँ पे ए बी सी ये तीनों अलग हो गए. इसका मतलब ये हुआ कि सी इज एड्सॉर्ब लीस्ट, ए इज गेट एड्सॉर्ब मोर, एंड बी इज इंटरमीडिएट. अभी यहाँ पे ये तीनों के तीनों जो कंपोनेंट है ये हो गए अलग. अभी हमको इनको निकालना पड़ेगा यहां से कॉलम में से. सो फॉर दैट वी नीड हियर द सीरीज ऑफ इल्यूएंट्स. वी नीड हियर सीरीज ऑफ इल्यूएंट्स. आपको ऐसा कोई इल्यूएंट मतलब यहां पे क्या होता है, इल्यूएंट इज नथिंग बट सॉल्वेंट. इन दैट यू नो वी हैव टू चूज सच अ काइंड ऑफ सॉल्वेंट in which only C is soluble. So first of all we have to put here that solvent in which only C is you know soluble. जैसे ही हमने यहाँ पे इसको put किया इल्यूएंट को, तो क्या हो जाएगा, component C it is obtained in first flask, then keep it aside, then the second इल्यूएंट you have to use in which only B will be you know B is soluble. So, after putting that eluent B here, I mean solvent, in which B is soluble, we have to put that solvent here. तो जैसे ही हम यहाँ पे put करेंगे उस solvent को, जिसमें सिर्फ और सिर्फ B soluble होगा, ये नीचे आ जाएगा. And then finally, we have to use the such a kind of eluent in which only A is soluble. But make sure there are three different you know containers are there for collection of A, B, C. So in this manner we can separate these three components from their mixture. So this is overall the technique of you know column chromatography. Now the process of you know using these different types of eluent is known as eluation. Sorry, it is known as eluation. Okay. I think there is a remaining. ये मेरे ख्याल से सही होगा इसका स्पेलिंग, इल्यूएशन. सो लाइक दिस, दिस इज अ टेक्निक ऑफ क्रोमेटोग्राफी नोन एज अ कॉलम क्रोमेटोग्राफी. ओके, सो राइट डाउन दिस वन फर्स्ट ऑफ ऑल. देन द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस चैप्टर, you know students always ask me the doubts regarding Illingham diagram, so that's why I have decided to explain this you know properly.
So before that, we have to study here, you know, that thermodynamic principles of metallurgy before to study Illingham diagram. ठीक है. अभी इसके लिए to save our time, I have written on the board some points. You know that extraction of metal from their, you know, from their oxides by using, you know, that reducing agent, it can be predicted by, you know, some basic concepts of, you know, thermodynamics. For example, आपको मैंने बोला था कि for the extraction of iron, we have used coke there. So ये जो डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है on the basis of some of the concepts of the topic thermodynamics. Now see, आपको पता है in the thermodynamics, feasibility can be predicted by using Gibbs free energy change, delta G. You know, whether the reaction is feasible or not, it can be predicted by using delta G value. Delta G, and it can be, you know, that at any specified temperature. We know the formula, delta G is equal to delta H minus T delta S, that we have taken in the chapter, of course, thermodynamics. Then one more formula, you know, that delta G naught is equal to minus RT ln K. ये भी हमने देखा था उसमें. For spontaneous process or reaction, delta G must be negative. System का जो energy खर्च होगा तभी क्या होगा, यहाँ पे reaction होगा spontaneous. Simply I will say, delta G is negative, the reaction is spontaneous. Delta G is positive, reaction is non-spontaneous. Delta G is zero, then the reaction is said to be at equilibrium. Now, for spontaneous process or reaction, delta G must be negative. This implies that positive value of K can happen only when reaction proceeds towards the product. ये अगर देखा जाए तो ये K का वैल्यू जो है, सोचिए अगर ये वैल्यू आ गया पॉजिटिव, तभी डेल्टा जो है यहाँ पे G नॉट, ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा निगेटिव. तो अगर ये आना है निगेटिव, तो K का वैल्यू क्या आना चाहिए, द K वैल्यू ऑफ K मस्ट बी, यस द वैल्यू ऑफ K मस्ट बी पॉजिटिव. एंड फॉर दैट reaction should proceed towards the product. So here I will write, yes, जो मैंने यहाँ पे लिखा है, for the spontaneous process, delta G naught value should be negative. This implies that positive value of K, ये K का जो value है, ये तभी positive आएगा जब reaction proceed होगा towards the product side. ठीक है. Now इसके लिए I will tell you through these three examples. द फर्स्ट वन इज हियर, ये पहला जो एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने लिखा है, यहाँ पे ये है मेटल, एम फॉर मेटल विच इज सॉलिड इन स्टेट, इट विल रिएक्ट विथ ऑक्सीजन टू फॉर्म मेटल ऑक्साइड. आपको तो पता है कि ये है कम्बशन रिएक्शन, बर्निंग इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन इज नोन एज कम्बशन. सो यू कैन सी हियर, मेटल इज सॉलिड, ऑक्सीजन इज गैस, एंड दिस मेटल ऑक्साइड इज सॉलिड. You know that here the value of delta H, the value of delta H यहाँ पे आएगा negative, क्योंकि आपको पता है कोई भी combustion reaction कभी भी positive नहीं हो सकता है, मतलब उसका delta H का value कभी भी नहीं होगा positive, because every combustion reaction is always exothermic reaction. So यहाँ पे ये है delta H is negative. डेल्टा एस इज ऑल्सो निगेटिव. इसका रीजन ये है कि यहाँ पे ये जो ऑक्सीजन गैस है, इसका यहाँ पे हुआ है कन्वर्जन इन द सॉलिड, सो हियर एंट्रोपी विल डिक्रीज, सो डेल्टा एस इज निगेटिव बिकॉज ऑक्सीजन गैसेस विल चेंज टू मेटल ऑक्साइड सॉलिड. सो एट लो टेम्परेचर, इफ यू सी दिस फॉर्मूला अगेन, at low temperature delta G may be negative. Okay, now you know this is very important point.
डेल्टा जी नॉट इंक्रीजेस विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर। डेल्टा जी नॉट का वैल्यू क्या होगा? इट विल इंक्रीज विद इंक्रीज इन टेम्परेचर। ओके, सो ये है हमारा पहला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट। नाउ सेकेंड वन इज हियर, पहला हमने लिया था मेटल, अभी हम यहां पे लेंगे कन्वर्जन ऑफ कार्बन इंटू कार्बन मोनोऑक्साइड। दिस रिएक्शन, कार्बन इज सॉलिड, ऑक्सीजन इज गैस, एंड यू नो दैट इट्स अ कार्बन मोनोऑक्साइड। ये भी है गैसीय स्टेट में। यहां पे भी क्या होगा, डेल्टा एच इज निगेटिव। अगेन दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ एक्सोथर्मिक रिएक्शन। डेल्टा एस यहां पे होगा पॉजिटिव, क्योंकि यहां पे अगर आप देखोगे तो इनका देखिए वॉल्यूम कितना है, वन वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन गिव्स टू वॉल्यूम्स ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड। वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है गैसियस गैसेस का। तो यहां पे डेल्टा एस का वैल्यू यहां पे क्या हो गया है, वैल्यू हो गया है पॉजिटिव। यहां पे था निगेटिव, यहां पे क्या हो गया है वैल्यू पॉजिटिव, बिकॉज यू कैन सी हियर इज ओनली वन नंबर ऑफ मोल एंड देयर आर टू नंबर ऑफ मोल्स। नाउ टी डेल्टा एस इन इक्वेशन वन बिकम्स निगेटिव। अगर आपने यही वैल्यू यहां पे पुट कर दिया तो क्या आएगा, टी डेल्टा एस इन इक्वेशन वन विल बिकम निगेटिव। ये है इक्वेशन नंबर वन यहां पे। तो डेल्टा जी नॉट डिक्रीजेस विथ इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर। कार्बन मोनोऑक्साइड का अगर आप देखोगे इल्लिंगम डायग्राम में जो आता है लाइन, सो यू कैन सी फॉर दैट कार्बन मोनोऑक्साइड, यस डेल्टा जी नॉट डिक्रीजेस विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर। ओके, नाउ ये अलग केस है पहला वाला, ये दूसरा केस अलग है। यहां पे था मेटल, यहां पे है कार्बन। नाउ लेट्स सी द थर्ड एग्जांपल, जहां पे कार्बन सॉलिड रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन गैस टू प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड गैसियस स्टेट। यहां पे डेल्टा एच का वैल्यू भी निगेटिव है, लेकिन डेल्टा एस इज ऑलमोस्ट जीरो, क्योंकि यहां पे अगर आप देखोगे वन मोल ऑफ रिएक्टेंट गैसियस, ये तो है सॉलिड, ये तो छोड़ दो, लेकिन इसकी अगर बात करते हैं तो यहां पे वन मोल है, यहां पे भी वन मोल है। डेल्टा एस विल नाइदर इंक्रीज नॉर डिक्रीज, तो डेल्टा एस यहां पे जीरो हो गया, तो टी डेल्टा एस पूरा जीरो हो जाएगा। तो ऐसे में डेल्टा जी नॉट नॉट वेरी मच विथ टेम्परेचर। एंड इफ यू सी प्रॉपरली फॉर द फॉर्मेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड फॉर इलिंगम डायग्राम, यू कैन सी देयर इज अ स्ट्रेट लाइन। जस्ट वॉच फॉर द इलिंगम डायग्राम फॉर कार्बन मोनोऑक्साइड एज वेल एज कार्बन डाइऑक्साइड, इलिंगम डायग्राम में देखेंगे हम क्या है। सो दीज थ्री इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट यू हैव टू रिमेंबर। अगर वो है मेटल का फॉर्मेशन होगा मेटल ऑक्साइड में, तो डेल्टा जी नॉट इंक्रीजेस विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर। फॉर कार्बन टू फॉर्म कार्बन मोनोऑक्साइड, डेल्टा जी नॉट वैल्यू विल डिक्रीज विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर। एंड फॉर फॉर्मेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, डेल्टा जी नॉट वैल्यू विल नॉट वैरी मच विद द टेम्परेचर। सो दीज थ्री आर द इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट टू लर्न इलिंगम डायग्राम। ठीक है, डायग्राम अभी आपके पास बुक में होगा, अभी आप बुक खोलोगे और वहां पे देखोगे, देन वी विल डिस्कस द इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस ऑफ द इलिंगम डायग्राम। ठीक है, सो बट बिफोर दैट राइट डाउन दिस पॉइंट्स। Now, first of all, you have to open the Illingham diagram in your textbook. क्या होता है पता है आपको है डायग्राम? Yes, you can see it is nothing but the plot of free energy change, that is delta G naught, against the temperature for the reaction of metal and other elements. With one mole of gaseous oxygen at one atmosphere. So it's a plot of delta G naught values. Obviously, it is in kilojoules per mole and temperatures are in Kelvin. So
What are the features of Illingham diagram? The graph for the formation of metal oxide is a straight line with an upward slope. You can see the graph for the formation of metal oxide is a straight line with an upward slope. जितने भी यहाँ पे दिख रहे हैं आपको मेटल ऑक्साइड्स के, यहाँ पे क्या हो रहे हैं, दे आर हैविंग देयर यू नो स्ट्रेट लाइन इन अपवर्ड डायरेक्शन, आई मीन इन अपवर्ड स्लोप. देर इज सडन चेंज इन द स्लोप्स ऑफ इन द स्लोप्स फॉर सम ऑफ मेटल ऑक्साइड्स लाइक एम जी ओ, जेड एन ओ, एच जी ओ. यू कैन सी जैसे इनके लाइन्स यहाँ पे आए हैं, एज यू नो सडनली देयर वैल्यूज गोइंग इन दिस डायरेक्शन. So there is a sudden changes in their slope. For few metal oxides of mercury and silver, the graph is at the upper part in Illingham diagram. You know that Ag2O, HgO, you can see it is present at the upper region. The graph for the formation of CO is a straight line with the negative slope. This line intersects the line of many metal oxides. If you see this line here, it is from you know -200 दिख रहा है ना आपको, इसके नीचे से जो आता है वैल्यू, सो इट इज गोइंग इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. जैसे ही हमने यहाँ पे डिस्कस किया था, यू कैन सी हियर क्या लिखा है यहाँ पे, डेल्टा जी नॉट डिक्रीजेस विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर. तो यहाँ पे ये जो है डेल्टा जी नॉट का जो वैल्यू है, ये क्या हो रहा है, कम हो रहा है. लेकिन नाउ यहाँ पे पॉइंट नंबर टू जो मैंने यहाँ पे लिखा है रिगार्डिंग कार्बन मोनोऑक्साइड, देन द ग्राफ फॉर द फॉर्मेशन ऑफ सीओ टू इज अ स्ट्रेट लाइन ऑलमोस्ट पैरेलल टू द टेम्परेचर एक्सिस. सीओ टू की अगर हम बात करते हैं तो अगर आप देखा, अब आप देखोगे यहाँ पे एट यू नो दैट -400 किलो जूल्स पर मोल इस एनर्जी पे, यू कैन सी देयर इज अ ग्राफ ऑफ सीओ टू एंड इट्स ऑलमोस्ट अ स्ट्रेट लाइन. मतलब टेम्परेचर से टेम्परेचर का यहाँ पे कोई भी इफेक्ट नहीं होगा. सो जैसे यहाँ पे लिखा था हमने, ये यहाँ पे प्रूव हो गया. सो यू कैन सी दिस आर द फीचर्स. नाउ व्हाट आर द सिग्निफिकेंस, ये ऐसा क्यों हुआ है इस ग्राफ में, इसके बारे में यहाँ पे कहा है आपको. सिग्निफिकेंस ऑफ इलिंगम डायग्राम, द पॉजिटिव स्लोप ऑफ मेटल ऑक्साइड शोज दैट देयर स्टेबिलिटी इज डिक्रीज with increase in temperature. Yes, यहाँ पे जिनके भी है पॉजिटिव स्लोप्स, ये इससे क्लियर होता है with the increase in temperature, the stability will go on decrease. Okay, so you can see now delta G naught increases with increase of temperature. This will help you to understand this point. The sudden change in the graph shows that a phase change. सोचिए पहले क्या था, अगर आप देखोगे यहाँ पे तो metal अगर है, when the phase will change, when the state will change, then there is a sudden change. So यहाँ पे जितने भी यहाँ पे changes हुए फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड और फ्रॉम लिक्विड टू वेपर, ऐसे में यहाँ पे होगा. फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिया है, यू कैन सी वेन दैट सी ओ विल रिएक्ट विद सी ओ टू, दैट इज ऑल्सो यू नो इन दैट पार्ट. और यू कैन से विच एग्जाम्पल वी कैन गिव हियर, सडन चेंज इन द ग्राफ शोज अ फेज चेंज, दैट इज चेंज फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड और फ्रॉम लिक्विड टू वेपर. I will tell you, the negative slope of CO shows that it becomes more stable. ये तो मैंने लिखा, बताया आपको उसके बारे में. Then point number 4 क्या दिया है, relative tendency of the metal to undergo oxidation is in the order and that order is also given. तो यहाँ पे ये जो order दिया है, relative tendency to undergo oxidation, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा है magnesium का, number 2 पे है aluminium, then next one is the chromium, फिर है आयरन, देन द नेक्स्ट वन इज मर्क्यूरी एंड देन देर इज एजी. दिस इज ड्यू टू द इंक्रीज इन द निगेटिव फ्री एनर्जी चेंज ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइड्स. सो नाउ यू कैन सी यहाँ पे इन्होंने बोला आपको नोट,
delta G naught values of HgO and AgO2 are positive even at a low temperature. If you see these values in the graph properly, they are present in the upper portion. The graph of formation of oxides of silver and mercury is at the upper part of Willingham diagram. This indicates that Ag2O and HgO are unstable and can be decomposed at moderate temperatures. So these are the unstable. जिनके यहाँ पे दिख रहे पॉजिटिव वैल्यू, मतलब जो कि है अपर पार्ट में, दैट इज नथिंग बट Ag2O एंड HgO. सो इस तरीके से हम यहाँ पे बताएंगे सिग्निफिकेंस डायग्राम का. ओके, नाउ आई विल लव दिस टू राइट मोर हियर. वन सेकेंड, now I will explain you the choice of reducing agent in a particular case depends on thermodynamic factor. How? Before that, let me tell you, जो मैंने आपको बोला था कि डायग्राम जब भी होता है इलेगेंट डायग्राम, इन दैट केस यू नो सम फॉर सम ऑफ द ऑक्साइड्स स्लोप डायरेक्टली गोज इन अपवर्ड डायरेक्शन. सो इसका रीजन ये होता है कि देर इज अ चेंज इन द फेज. फॉर एग्जाम्पल फॉर मर्क्यूरी एच जी इज लिक्विड, ऑक्सीजन इज गैस एंड देन एच जी ओ इज सॉलिड. सो लिक्विड एज वेल एज गैस दे विल कंबाइन टूगेदर टू फॉर्म सॉलिड. सो दैट्स वाई फॉर एच जी ओ यू कैन सी देर इज अ स्टिफ राइज इन द स्लोप. सो इन दिस मैनर. नाउ अभी आते हैं हम यहाँ पे, जो यहाँ पे लिखा है मैंने स्टेटमेंट, the choice of reducing agent in a particular case depends on the thermodynamic factor. For this I have drawn here Illingham diagram for chromium and aluminium. See, maine yahan pe liya hai chromium aur aluminium ka Illingham diagram. Obviously yahan pe hai delta G naught value and it's in a kilojoules per mole. Yes, aur yahan pe ye hai inke values, you can see values here -1000, then -800, and all that values are minus. Here temperature is expressed in Kelvin. Now remember students one thing here, ye hai important note hamare liye, any metal can reduce the oxide of other metal which appears above it in the diagram. Jo niche wale hain metals, they can yes reduce the metal oxides which are present in the above. So any metal can reduce the oxide of other metal which appears above in it in the diagram. Now you can see here, if you see properly here the graph, for Al2O3 the value of delta G naught is more negative. More negative value means what? Here Al2O3 is more stable as compared to Cr2O3. The value of Cr2O3 is also negative, but less negative as compared to Al2O3. So as compared to Al2O3, Cr2O3 is less stable. Al2O3 is more stable. That's why aluminium can replace, yes, I mean aluminium can reduce Cr2O3. So the reaction will happen like this. Cr2O3 reacts with aluminium. It will give Al2O3, isn't it? Yes, plus Cr. तो यहां पे हमें लिखना पड़ेगा दो और यहां पे आएंगे दो. So in this way, aluminium can reduce Cr2O3 into Cr. So in this way, we can make the choice of reducing agent, and that is the most important advantage of this Illingham diagram. This is so simple example I have put in front of you. Now, remaining topics में क्या क्या करना है? I told you कि आपको ores, minerals के जो formulae है वो आपको learn करने पड़ेंगे. Diagrams तो कभी उसमें आएंगे नहीं आपको, तो chance यहाँ पे क्या बनता है कि जो भी कुछ terms है, like what is meant by Bessemer converter, इसमें कौन सा रिएक्शन होता है, यू नो दैट, देन
for extraction of aluminium, there are different processes are there. Hall's process, Baer's process, क्या होता है ये जान लीजिएगा. लीचिंग के बारे में तो मैंने आपको प्रीवियस सेशन में बोला ही था क्या है लीचिंग. ओके, सो ये आपको करना पड़ेगा. देन वॉट इज द हुक्स प्रोसेस, रिमेंबर इट्स फॉर द रिफाइनिंग ऑफ एल्यूमिनियम, सो दैट प्रोसेस यू हैव टू लर्न. देन फॉर आयन आई विल सजेस्ट यू दैट यू हैव टू लर्न द कॉम्पोजिशन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ आयन. वॉट इज मीन बाय पीग आयन, वॉट इज मीन बाय कास्ट आयन, है ना, वॉट इज मीन बाय रॉट आयन. तो ये टर्म्स क्या होते हैं, इनमें कितना होता है परसेंटेज ऑफ कार्बन, ये आपको लर्न करना पड़ेगा. देन as I told you, what is meant by Hall's process, then Baer's process और Hooke's process, मतलब इनका significance क्या है, exactly ये कहाँ पे use होते हैं, ये आपको learn करना होगा. इसके अलावा सबसे important मैंने बोला कि formulae आपको करने पड़ेंगे. ठीक है, formula मतलब क्या होता है कि अगर OR का formula क्या है, कभी कभी OR का नाम अलग अलग होता है और compound का नाम अलग अलग होता है, तो वो आपको properly learn करना पड़ेगा इस chapter में. ठीक है, Illingham diagram was the demand of many students, that's why I have taken this topic right now. Agar kuch aapka kuch aur demand hai to you can tell me now. Along with this also I will suggest to there are different steps. If you see it properly ki jo bhi hote hai steps of metallurgy, to sabse pehle kya hota hai, there is ore, then crushing, crushing ke baad kya hota hai, then there is a concentration, and in that you know that there are four techniques I told you, yes. Then कौन से ओर के लिए कौन सा वाला मेथड यूज होता है, ये आपको जानना जरूरी है. रोस्टिंग हम किसका करते हैं, रोस्टिंग हम करते हैं सल्फेट ओर्स का. हम जो करते हैं कैल्सिनेशन, वो हम किसका करते हैं, वो हम करते हैं कार्बोनेट ओर का. सो इन दिस मैनर, सो एंड देन दैट चार्ट यू हैव टू प्रॉपरली अंडरस्टूड. नाउ एज आई टोल्ड यू, रिफाइनिंग के टेक्निक्स हमने देखे थे प्रीवियस लेक्चर में, आपको याद होगा क्या होता है रिफाइनिंग. तो रिफाइनिंग में जो टेक्निक्स है किसके लिए हम यहाँ पे टेक्निक यूज करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं जोन रिफाइनिंग में, तो जोन रिफाइनिंग में हम क्या करते हैं यूज, इन द जोन रिफाइनिंग टेक्निक वी जनरली यूज यू नो इट फॉर द अल्ट्रा प्योर मेटल्स लाइक सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम, इंडियम, इन जैसे मेटल्स के लिए हम लोग यूज करते हैं जोन रिफाइनिंग का टेक्निक. देन मॉन्ट्स प्रोसेस किसके लिए होता है, फॉर निकेल. इन दिस मैनर यू हैव टू लर्न इट प्रॉपरली. ठीक है, और फिर क्या बचता है, देन ऑल्सो लर्न वॉट इज मीन बाय थर्माइट प्रोसेस. यू नो दैट जनरली यू नो इन केस ऑफ थर्माइट प्रोसेस आई विल टेल यू इन शॉर्ट, थर्माइट प्रोसेस जनरली एल्यूमिनियम इज हैविंग द एफिनिटी फॉर ऑक्सीजन एट हायर टेम्परेचर. So sometimes aluminium can be used as a reducing agent. So that is the main use of the thermite process. So it is also known as a aluminothermic process, also known as a thermite process. For example, you can see here Fe2O3 ka agar hum yahan pe reaction karenge with aluminium to kya hoga yahan pe, you know it will occur at a high temperature. Conditions apply, temperature should be high temperature पे. तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, here you are getting Al2O3 and then there's a formation of Fe. Okay, so twice Fe is there and here also twice aluminium is there. So in this way, as I told you, aluminium is having affinity attraction for oxygen only at high temperature. So ये होता है thermite process. तो ये कब यूज होता है, कहाँ पे यूज होता है, ये आपको मालूम करना पड़ेगा प्रॉपरली. व्हाट इज मीन बाय जिंक स्पिल्टर, जिंक के कौन कौन से ओर है, वो जिंक के बारे में जरा देख लीजिएगा. बाकी स्टेप्स तो जो भी मैंने आपको चार्ट दिया था वही स्टेप्स आपको लर्न करने हैं. इसके अलावा भी अगर आप कुछ लगता है कि कुछ पॉइंट्स आपको समझाने चाहिए तो यू कैन टेल मी, आई विल एक्सप्लेन दैट पॉइंट्स अगेन. ओके, फिलहाल आज हम यहाँ पे रुकते हैं. एंड इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन आस्क मी. देखो अभी जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आ रहा है, तुम लोग थोड़ा सा कम पढ़ने लगे हो. नाउ इट्स अ इम्पोर्टेंट टाइम. ठीक है, क्योंकि आपको ज़्यादा पढ़ना चाहिए, आपको टाइम मिला, यू आर लकी टू गेट सो मच टाइम. ये तो एक बार मतलब जाएगा कभी ना कभी करोना, बट यू नो दैट योर फ्यूचर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एग्जाम.
तो प्रॉपरली प्रिपेयर करो, आप रिस्पॉन्स करते नहीं हो जल्दी से, यू हैव टू रिस्पॉन्ड नहीं प्रॉपरली, ओके, एंड आस्क फॉर डाउट्स, ठीक है, गुड बाय एंड सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर, ठीक है।